क्या आपको सुबह सो के उठने के बाद भी ताजगी का एहसास नहीं होता है? थकावट महसूस होता है? आपको लगता है कि नींद पूरी नहीं हुई है? स्वभाव में चिड़चिड़ापन आ गया है? बातों को जल्दी भूलने लगे हैं? यदि इनमें से कोई भी सिम्टम महसूस हो रहा है तो मतलब साफ है, वह ये कि आप ध्वनि प्रदूषण यानी तेज आवाज की चपेट में हैं। ध्वनि प्रदूषण यानी तेज आवाज मौजूदा दौर में बड़ी समस्या बन चुकी है। इसका दूरगामी असर बहुत खतरनाक होने वाला है। वैज्ञानिक शोध से पता चला है कि तेज आवाज का मानव जीवन के अतिरिक्त पालतू जानवर और पेड़ पौधों पर भी इसका खतरनाक असर पड़ता है। लंबे समय तक तेज आवाज के बीच रहने से मनुष्य का रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर अनियंत्रित हो सकता है। एक बार ब्लड प्रेशर की चपेट में आ गए तो कालांतर में ब्रेन हेमरेज, हार्ट अटैक और पैरालिसिस यानी लकवा मारने का खतरा बना रहता है। लंबे समय तक तेज आवाज में रहने वालों के नपुंसक होने और मेमोरी लॉस यानी यादाश्त के कमजोर होने का खतरा भी रहता है। चूंकि यह सभी कुछ बहुत ही धीरे धीरे होता है, लिहाजा आम इंसान तेज आवाज से होने वाली खतरों को समय रहते पहचान ही नहीं पाता और चुपचाप इस तेज आवाज को सहन कर लेता है, क्योंकि आम आदमी को तेज आवाज से होने वाले खतरों का अंदाजा ही नहीं होता। आज हम इसी तेज आवाज यानी ध्वनि प्रदूषण की चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं हूं कौशलेंद्र झा और आप देख रहे हैं KKN लाइव। खबरों की खबर और लीक से हटकर खबर के इस सेगमेंट में आपका स्वागत है। दरअसल तेज ध्वनि के कारण हमारी धमनियां संकुचित हो जाती है। इससे रक्त में प्रवाहित होने वाली एंड्रेसन हार्मोन का शरीर में सम्यक वितरण नहीं हो पाता है। नतीजा शरीर में थकावट और स्वभाव में चिड़चिड़ापन उत्पन्न होने लगता है। आगे चलकर यह समस्या ब्लड प्रेशर का रूप धारण कर लेता है। हम में से बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि अत्यधिक शोर के कारण हमारे हृदय, मस्तिष्क, किडनी एवं यकृति को काफी नुकसान पहुंचता है। मनुष्य में भावनात्मक विसंगतियां उत्पन्न हो जाती है। कार्य करने की क्षमता में धीरे धीरे कमी होने लगता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि मनुष्य का शरीर अधिकतम 80 डेसिबल के तरंगों को झेल सकता है, जबकि 100 डेसिबल से अधिक की ध्वनि तरंगों के बीच रहने वालों में बहरा होने या कम सुनने की समस्या उत्पन्न हो जाती है। तेज आवाज के बीच सोने की कोशिश करने वाले अक्सर गहरी नींद नहीं ले पाते हैं। हालिया शोध से पता चला है कि अधिक शोर में लंबे समय तक सोने की कोशिश करने वालों के शरीर में पेप्टिक अल्सर बनने लगता है। इससे कम उम्र के बच्चों में नपुंसक होने का खतरा उत्पन्न हो जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि पिछले एक दशक के भीतर भारत में नपुंसक लोगों की तादाद 25% से बढ़कर 35% हो गई है। इसके कई कारण हैं, पर इसमें से सबसे बड़ा कारण ध्वनि प्रदूषण यानी तेज आवाज को माना जा रहा है। अधिक शोर या तेज आवाज का असर गर्भ में पल रहे शिशु को भी प्रभावित करता है। गर्भस्थ शिशु में जन्मजात बहरापन होने का खतरा बढ़ जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि गर्भ में पल रहे शिशु का सबसे पहले कान ही विकसित होता है। यदि गर्भवती स्त्री लंबे समय तक तेज आवाज की चपेट में आ गई तो शिशु पर इसके असर से इनकार नहीं किया जा सकता। हम पहले ही बता चुके हैं कि अधिक शोर की वजह से हृदय की धड़कन अनियंत्रित हो जाता है। हार्ट अटैक और ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए यह अवस्था अत्यधिक खतरनाक माना गया है। यानी जो पहले से हार्ट अटैक या बीपी की चपेट में है, उनके लिए तेज आवाज जानलेवा साबित हो सकता है। मेडिकल साइंस की माने तो अधिक शोर की वजह से मनुष्य में इओसिनोफिलिया, हाइपरग्लाइसेमिया और हाइपोकैलेमिया आदि गंभीर रोग होने का खतरा बना रहता है। दीर्घ अवधि तक ध्वनि प्रदूषण के कारण लोगों में न्यूरेटिक मेंटल डिसऑर्डर का खतरा भी उत्पन्न हो जाता है। इससे मस्तिष्क में कई प्रकार की विकृतियां उत्पन्न हो जाती है। कुल मिलाकर अत्यधिक शोर को नजरअंदाज करना जानलेवा साबित हो सकता है। बहरहाल, मनुष्य की आधुनिक जीवन शैली की वजह से ध्वनि प्रदूषण घातक स्तर को अब पार करने लगा है। भीड़ भाड़ वाले शहर में परिवहन के नाम पर चलने वाली मोटर गाड़ियां और तेज बजने वाली हॉर्न
यानी लाउड स्पीकर या डीजे पहले से ध्वनि प्रदूषण की बड़ी वजह बनी हुई है, किंतु अब तो धार्मिक और सामाजिक आयोजन के साथ साथ मनोरंजन के नाम पर गांव में भी लाउड स्पीकर और डीजे का धड़ल्ले से इस्तेमाल किया जा रहा है। लिहाजा आधुनिक दौर में गांव भी ध्वनि प्रदूषण की जबरदस्त और खतरनाक चपेट में है। विडंबना देखिए, कुछ ही साल पहले तक लोग शांति की तलाश में गांव आते थे। अनजाने में ही सही, पर तेज ध्वनि के बीच रहने वाला समाज आज बीमार होने की ओर बढ़ चला है। परीक्षा या किसी कंपटीशन की तैयारी करने वाले छात्र छात्राएं तेज आवाज के बीच ठीक से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं और उनका भविष्य दांव पर होता है। इसका सबसे खतरनाक पहलू यह है कि अधिकांश लोगों को तेज आवाज से होने वाली परेशानियों के संबंध में ठीक से जानकारी ही नहीं है। लोग तेज आवाज को हल्के में लेते हैं। तेज आवाज को बेहद ही खामोशी के साथ धार्मिक आयोजन की आड़ में सहन कर लिया जाता है। कई बार आपने महसूस किया होगा कि तेज आवाज की वजह से आप फोन पर बात नहीं कर सके और जरूरी का कॉल छूट गया। इससे कई बार बड़ा नुकसान हो जाता है। सामाजिक आयोजन के दौरान तेज आवाज की वजह से एक दूसरे से बात करना मुश्किल होता है। एक दूसरे से बात करने के लिए लोगों को चिल्लाते हुए आपने अक्सर देखा होगा। सामाजिक समारोह आयोजन का मतलब ही होता है एक साथ कई लोगों से मिलना और बातें करना। ताज्जुब की बात यह है कि आज हर कोई इस तरह की समस्या से परेशान है, पर कोई भी इसका मुखर विरोध करने को तैयार नहीं है। हम इसे चुपचाप सहन कर लेते हैं। लिहाजा अनजाने में समाज का एक बड़ा हिस्सा स्लो डेथ यानी धीमी मौत की ओर बढ़ चला है। इसका हमें आभास ही नहीं है। अक्सर लोग अपने आसपास बजने वाले लाउड स्पीकर या डीजे को गंभीरता से नहीं लेते हैं। इससे तेज आवाज को प्रसारित करने वालों का हौसला बढ़ जाता है और वह रात या दिन कभी भी लाउड स्पीकर बजाना शुरू कर देता है। मंदिर में सुबह और शाम लाउड स्पीकर बजाना धार्मिक कृत्य माना जाता है, जबकि यही समय बच्चों के पढ़ने का समय भी होता है। यानी लाउड स्पीकर की वजह से बच्चों की पढ़ाई बाधित होती है। धार्मिक लोगों को भी सोचना होगा। दूसरी ओर युवाओं को आगे आना होगा। सोशल साइट पर ध्वनि प्रदूषण की महत्ता बताने वाले पोस्ट लिखने होंगे ताकि इसके घातक परिणाम को आसानी से समझा जा सके। सामान्य तौर पर ध्वनि प्रदूषण को दो भागों में विभाजित किया गया है। इसमें प्राकृतिक कारक और कृत्रिम कारक शामिल हैं। प्राकृतिक कारक में बादलों की गड़गड़ाहट, तूफानी हवाएं, झरना, ज्वालामुखी विस्फोट, कोलाहल, वन्य जीवों की आवाजें, चिड़ियों की चहचहाहट, इस पर मनुष्य का कोई नियंत्रण नहीं होता है। गौर करने वाली बात यह है कि ध्वनि के इन कारकों से जीवन को अपेक्षाकृत कम नुकसान होता है। हमारा शरीर इसको आसानी से झेल लेता है या सहन कर लेता है। वहीं स्वयं मनुष्य के द्वारा तैयार की गई कृत्रिम कारक अत्यंत ही घातक साबित हो रहा है। इसके अंतर्गत कल कारखानों से निकलने वाली तेज आवाज, मशीन से निकलने वाली आवाज, परिवहन के साधन जैसे मोटर, ट्रक, हवाई जहाज, स्कूटर, बस, एम्बुलेंस से निकलने वाली आवाज, यह ध्वनि प्रदूषण के लिए अत्यंत खतरनाक माना जाता है। विभिन्न अवसरों पर की जाने वाली आतिशबाजी भी ध्वनि प्रदूषण की बड़ी वजह बन चुकी है। इस सब के बीच हालिया दिनों में लाउड स्पीकर और डीजे से निकलने वाली आवाज जीवन के लिए बड़ा खतरा बन चुका है। अनजाने में कई बार अकारण भी लोग डीजे या लाउड स्पीकर का इस्तेमाल कर लेते हैं, जो चिंता की बड़ी वजह है। ध्वनि प्रदूषण या तेज आवाज की रोकथाम के लिए कानून है। सरकार ने शोर प्रदूषण अधिनियम 2000 की अधिसूचना जारी किया हुआ है। इसमें ध्वनि का मानक पहले से तय है। मानक के मुताबिक सुबह के 6 बजे से रात के 10 बजे तक 75 डेसिबल तक के ध्वनि का प्रसारण किया जा सकता है, किंतु इससे अधिक ध्वनि का प्रसारण करना गैर कानूनी माना गया है। जबकि डीजे से निकलने वाला न्यूनतम ध्वनि 130 डेसिबल होता है। अब आप सोचिए, गांव में बजने वाला साधारण लाउड स्पीकर भी 100 डेसिबल से अधिक का ध्वनि प्रसारित करता है। ऐसे में एक साथ कई लाउड स्पीकर या डीजे बजाने का शरीर पर कितना खतरनाक असर पड़ता होगा, आप खुद तय कर सकते हैं। वर्ष 1972 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने असहनीय शोर को ध्वनि प्रदूषण बताया था। इसका कुप्रभाव मनुष्य के ऊपर ही नहीं, बल्कि पशु पक्षी एवं वनस्पतियों पर भी पड़ता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक रिपोर्ट के अनुसार
रात के समय वातावरण में 35 डेसिबल से ज्यादा शोर नहीं होना चाहिए और दिन का शोर भी 45 डेसिबल से अधिक नहीं होना चाहिए। कहते हैं कि 5 डेसिबल से अधिक की शोर में इंसान के लिए गहरी नींद लेना संभव नहीं है। ऐसे में यदि 100 डेसिबल या इससे भी अधिक की शोर में आप सोते हैं या सोने का प्रयास करते हैं तो नींद का क्या होता होगा, आप खुद ही सोच लीजिए। सरकार ने दंड के प्रावधान भी किए हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा 290 और 291 और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत सरकार के द्वारा निर्धारित मानक से अधिक ध्वनि का प्रसारण करते हुए पकड़े जाने पर जुर्माना अथवा कारावास का प्रावधान है। गौर करने वाली बात यह है कि विशेष परिस्थिति में अनुमति लेकर आप तेज ध्वनि का प्रसारण कर सकते हैं, पर किसी भी परिस्थिति में इस तरह की अनुमति 1 साल के भीतर अधिक से अधिक 15 दिन से ज्यादा नहीं मिलेगी। नियम के मुताबिक आपको अधिकार है कि रिहायशी इलाकों में यानी आवासीय क्षेत्र में ध्वनि का स्तर सुबह 6 बजे से रात के 10 बजे तक 55 डेसिबल और रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक 40 डेसिबल से अधिक होने पर आप स्थानीय थाना में इसकी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इससे पहले कि समस्या विकराल हो जाए और हम में से अधिकांश लोग इसकी चपेट में आ जाएं, समय आ गया है कि लोगों को ध्वनि प्रदूषण यानी तेज आवाज से होने वाली खतरा के प्रति सचेत रहना होगा, क्योंकि जानकारी ही बचाव है। लिहाजा इस जानकारी को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने की पुनीत कार्य का आप भी हिस्सा बन सकते हैं। नमस्कार।